तो दोस्तों यह लड़का टिकटॉक पर वीडियो देखता है जिसमें तरबूज की मदद से फोन को चार्ज करने की निंजा टेक्निक दिखाई जाती है, जिसको देखकर इसको यकीन नहीं होता जैसे कि अब आपको नहीं हो रहा। तो यह लड़का मार्केट से तरबूज और अन्य चीजें ले आता है। अब देखना यह होगा कि यह फोन को चार्ज कर पाएगा या नहीं। उससे पहले रुक जाओ बेटे, अगर अभी कोई लड़की इस शॉट में डांस कर रही होती तुम सब खुशी खुशी लाइक सब्सक्राइब कर देते, लेकिन आज मेरे लिए नहीं करोगे क्या? और कमेंट में मेरे स्वामी श्री राम का नाम भी लिख देना, तुम्हारा आगे का समय अच्छा आएगा। तो दोस्तों यह फोन सच में चार्ज होने लग जाता है, जिसके कारण यह लड़का हैरान हो जाता है।